भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह का कहना है कि भाजपा ही इकलौती ऐसी पार्टी है जिसमें आंतरिक लोकतंत्र है। कांग्रेस पर कटाक्ष करते हुए शाह ने कहा कि उसके पास किसी भी प्रकार की कोई विचारधारा नहीं है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सिर्फ एक परिवार के हितों को ध्यान में रखने तक सीमित है। शाह ने आगे कहा कि सिर्फ वो पार्टी देश के हितों का ध्यान रख सकती है जिसके पास संगठन चलाने के लिए सिद्धांत हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्ली टाइम्स।